यार जिंदगी बहुत आसान हो जाएगी अगर हम ये कहना सीख लें कि भाड़ में जाओ। आपको मैं पसंद नहीं हूं, भाड़ में जाओ। आपको मेरा ओपिनियन पसंद नहीं है, भाड़ में जाओ। यार हमारी ये डिस्कशन कब हुई कि आप मुझे पसंद करेंगे और मैं आपको पसंद करूंगा? अगर मैं आपको बुरा लगता हूं तो ये आपका प्रॉब्लम है, मेरा प्रॉब्लम थोड़ी है। तो आप भाड़ में जाएं। और मैं अपने आप को क्यों बदलूं भाई? मैं इस दुनिया में अपने आप को खुश करने आया हूं, ना कि आप लोगों को खुश करने आया हूं। तो जिसको मुझसे प्रॉब्लम है ना, वो